Subscribe to Adiyug Technical channel for getting latest technological updates with Baba Adiyug Prasad. Hello, what's up guys? Welcome back to the video. My name is Arush and I welcome each and every one of you to Adiyug Technical. काफ़ी लोगों को एक अंडर 1 लाख रुपीज़ का पीसी बिल्ड करने का मन कर रहा है और वो सोच रहे हैं कि वो ऑलराउंडर पीसी हो। मेरा इस पीसी का जो टारगेट है वो ये है कि मैं अंडर 1 लाख इस पीसी को बनाऊंगा, जिसमें मैं मॉनिटर इंक्लूड नहीं करूंगा। और उसका रीज़न ये है कि मैं मॉनिटर की प्राइजेस जो है काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन पे है और ऑनलाइन इतने अच्छे अवेलेबल भी नहीं मिल रहे हैं मेरे को मेरे एरिया में। सो द रीज़न इज़ कि आप या तो अपनी मार्केट से ले सकते हो। आप लोगों को सभी को पता है कि 144 हर्ट्स आईपीएस इज़ द बेस्ट ग्रेड, या 60 हर्ट्स में भी आईपीएस क्वालिटी ही लीजिएगा। टीएन पैनल वगैरह के मॉनिटर इतने अच्छे नहीं होते हैं अनलेस यू हैव अ वेरी लो बजट। ठीक है, ये पॉइंट मैंने क्लियर कर दिया। नाउ द सेकंड पॉइंट इज, जो भी प्राइजेस मैं इस पूरे बिल्ड में कोट करूंगा वो लॉकडाउन के टाइम की प्राइजेस हैं। तो जब इस वीडियो को आगे जाके आप लोग देखो तो आप लोग बस पार्ट्स पे ध्यान दो। आप लोगों को हो सकता है 10 से 15% डाउन पे ये पार्ट्स मिल जाएं। तो आप लोग इस पार्ट्स को अगर बनाओगे तो यू विल बी हैविंग अ प्रोडक्टिविटी, स्ट्रीमिंग, गेमिंग, A to Z ऑलराउंडर पीसी है ये आपका। इसमें आप सब कुछ कर सकते हो, फ्रॉम एडिटिंग ऑन आफ्टर इफेक्ट्स टू गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग गेम्स सच एज रेड डेड रिडेम्पशन 2 ऑन 1080p 60 fps। तो आप लोगों को मैं एक चीज़ और बताऊंगा कि मेरी जो इस पीसी बिल्ड की थीम है वो वाइट एंड ब्लैक है। तो अगर आप लोग भी इंटरेस्टेड हो इस पीसी बिल्ड की गाइड देखने के लिए, सो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, एज आई ऑलवेज से, लेट्स मूव ऑन टू द वीडियो। तो जो गाइस, जो सबसे पहली चीज़ है वो है हमारा प्रोसेसर, एंड आई एम गोइंग विद द Ryzen 7 2700। एंड द रीज़न इज़ क्योंकि ये 16,600 रुपये में बीस्ट प्रोसेसर है, 8 कोर 16 थ्रेड 4.1 टर्बो। मतलब इट्स मक्खन ऑन आइस जैसी फील आएगी आपको। तो ये बहुत बेहतरीन है। और अगर मैं बोलूँ कि इस पीसी के प्रोसेसर से आप क्या क्या कर सकते हो, तो आप इस पे स्ट्रीमिंग प्लस गेमिंग गेम्स सच एज रेड डेड रिडेम्पशन 2 एट 1080p 60 fps, आप इस पे एडिटिंग कर सकते हो, आप इस पे आफ्टर इफेक्ट्स के फाइल्स बना सकते हो, आप इस पे गेम्स खेल सकते हो, आप इसमें सब कुछ कर सकते हो। पर उसके बाद भी आप लोगों को ऐसा नहीं लगेगा कि इस प्रोसेसर में जूस की कमी है, क्योंकि भले ही थोड़ा पुराना है बट इट इज़ कमिंग एट अ प्राइस ऑफ 14,000। और 8 कोर 14,000 रुपये में भाई कोई कंपनी नहीं दे रही है। मतलब AMD के अलावा, मतलब इंटेल में तो सही जान तो छोड़ तो रहने दो। तो इसके साथ जो कॉम्बिनेशन है सबसे इम्पॉर्टेंट वो है इसका ग्राफिक कार्ड। एंड एक अंडर 1 लाख का बजट है मेरा, तो उसके हिसाब से द बेस्ट ग्राफिक कार्ड दैट आई कुड फाइंड विद ऑल द कंपोनेंट्स वाज द RTX 2060। And let me tell you guys why I'm not going with the 2060 Super is because 2060 Super is available for 35,000 and 2060 is available for 26,000 from Galax कंपनी का फ़र्क इतना कुछ नहीं पड़ता है। गैलेक्स भी ठीक कंपनी है, बाकी सारी कंपनीज भी ठीक है। तो थोड़ा ऊपर नीचे पोर्ट वगैरह और बिल्ड क्वालिटी में फ़र्क आता है, तो उससे इतना कोई डिफरेंस होता नहीं है। बट जब क्रिटिक की बात आती है तो बिल्ड क्वालिटी में हम लोग क्रिटिक कर देते हैं। 2060 की मैं बात करूँ आपसे, तो इसके साथ जाने का रीज़न ये है क्योंकि जो 1660 वाला ग्राफिक कार्ड है वो आपका 20,000 के आसपास मिल रहा है, और उसमें आपको रे ट्रेसिंग नहीं मिलती है। और एक जो डेडिकेटेड एनकोडर स्ट्रीमिंग का एनवीडिया प्रोवाइड कर रहा है वो भी इतना कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल उसमें नहीं प्रोवाइड होता है। तो जो RTX सीरीज़ है उसमें आपको रे ट्रेसिंग मिलती है, उसके साथ आपको डेडिकेटेड स्ट्रीमिंग एनकोडर मिलता है। तो आप जब स्ट्रीम करोगे तो आपके पास इतनी परफॉर्मेंस ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगी विद दी 2060। और 2060 सुपर के साथ इसीलिए नहीं गया क्योंकि उसकी प्राइसिंग थोड़ी हाई थी। अगर उसकी प्राइसिंग 30,000 के आसपास होती तो आई वुड हैव गॉन विद द 2060 सुपर। परफॉर्मेंस में दोनों में ही 3 या 4% का डिफरेंस आता है। तो आपको अगर चाहते हो कि 10,000 दे के सिर्फ 4% का गैप फायदा हो, तो भाई वीडियो छोड़ो और निकलो। जोक था यार, पूरी वीडियो देख लो आखिर तक के। तो सो एज दिस पीसी बिल्ड इज अ व्हाइट एंड ब्लैक थीम, सो आई एम गोइंग विद द MSI B450 Morta टाइटेनियम। व्हाइट कलर का मदरबोर्ड है, Ryzen 27 को आराम से झेल लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पावर डिलीवरी, VR सेक्शन, सब कुछ इसका गजब का है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और आप लोग मदरबोर्ड को देख सकते हो यार, इट इज़ लुकिंग वेरी सेक्सी। ठीक है, अब हमने मदरबोर्ड चूज़ कर लिया, ग्राफिक कार्ड हो गया और प्रोसेसर हो गया। 3 सबसे बड़ी चीज़ जो एक कंप्यूटर को बनाने में चाहिए होती है वो हमारे पास हो गई। अब चलते हैं बाकी अदर कंपोनेंट्स को जो इस बिल्ड को कंप्लीट करेंगे। सो आई एम गोइंग विद द एरोकूल साइक्लोन वाइट कलर कैबिनेट, जो कि हमारे वाइट और ब्लैक थीम को बढ़िया से मैच करेगा। इसके इंटरनल जितने हैं सब ब्लैक हैं, तो वाइट, ब्लैक एंड वाइट आउटसाइड में काफ़ी बढ़िया थीम आएगी विद द RGB एंड एवरीथिंग। और साथ ही में इसमें मैं यूज़ करने वाला हूँ एक डीप कूल कैमेक्स L120T का
रेडिएटर कूलर एंड द रीजन आई एम गोइंग विद दिस कूलर नॉट 240 इज क्योंकि ये 3500 रुपये का मिल रहा है और 3500 में जनरली लोग एक एयर कूलर लगाते हैं. सो आई डिसाइडेड टू गो विद रेडिएटर कूलर जो कि बढ़िया परफॉर्मेंस देगा और बीस्ट पीसी को ठंडा रखने में काफ़ी हेल्प करेगा. अगली चीज़ जो आती है वो आती है इसके केस के एयर फ्लो के बारे में. तो एयर फ्लो में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी. अच्छे खासे स्लॉट्स वगैरह इसमें हैं. आप लोगों को टोटल 7 एक्सपेंशन हार्ड ड्राइव स्लॉट्स मिलेंगे तो उसमें भी प्रॉब्लम नहीं होगी. साथ ही में मैं इसके साथ एक एंटेक का 120 mm के 3 फैंस विद दी RGB हेडर के साथ इसको मैं लगाऊंगा जिसकी वजह से इसमें मैं RGB वगैरह कंट्रोल कर सकूंगा और अपने पीसी के अंदर एयर फ्लो को काफ़ी बढ़िया तरीके से कंप्लीट करा सकूंगा. तो इनटेक, आउटटेक और न्यूट्रल एयर प्रेशर मेंटेन होगा जिससे हमारे CPU के अंदर के टेम्परेचर स्टेबल रहेंगे तो परफॉर्मेंस और बूस्ट जो है अच्छा मिलने वाला है अपने को. आखिर में जितने भी कंपोनेंट्स हैं जैसे कि रैम, सो आई एम गोइंग विद द ADATA 16GB 3200 MHz रैम. आई एम गोइंग विद 16GB सिंगल स्टिक रैम क्योंकि मैं आप लोगों को ये एज यू कैन नो ये एक एडिटिंग और गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग पीसी होने वाला है ऑलराउंडर. तो मेनी पीपल नो रैम कितना ज़्यादा आजकल मेजर रोल प्ले करती है. अगर आप एक आफ्टर इफेक्ट्स की फाइल रेंडर कर रहे हो या फिर आप एक हेवी गेम खेल रहे हो या फिर आप स्ट्रीमिंग वगैरह में इंटरेस्टेड हो, सो देन यू कैन अपग्रेड 16GB एक्स्ट्रा. तो आपके पास 32GB की डुअल चैनल स्टिक होगी तो उसकी वजह से आपके पास बढ़िया परफॉर्मेंस आएगी. एंड यू कैन एक्सपैंड अप टू 64GB जो कि आप 8GB के साथ से 32 पे लिमिट हो जाते हैं, 48 पे लिमिट होते हैं. तो आपको उसमें भी प्रॉब्लम नहीं होगी. सो दैट इज द रीजन आई एम गिविंग यू द अपग्रेड पाथ विद यूजिंग अ सिंगल स्टिक रैम. आगे अगर मैं बात करूं तो आई एम गोइंग विद 240GB ऑफ क्रूशियल BX550 SSD. SATA SSD है, M.2 नहीं है और उसका रीज़न ये है क्योंकि आई एम गिविंग यू अनदर पार्ट टू अपग्रेड जिससे आप इसमें NVMe SSD लगाइएगा. ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको इसके साथ मिलेगी क्योंकि अगर आप एक एंट्री लेवल M.2 लगाओगे तो आपका वो जो स्टिक होगी, क्योंकि इस मदरबोर्ड में सिर्फ एक ही M.2 स्लॉट है, तो आप उस स्टिक को यूज़ नहीं कर पाओगे और वो आपके लिए यूजलेस हो जाएगी. सो एंड में अगर यूजलेस नहीं करना है तो आप SATA के साथ जाओगे और SATA NVMe ना इतना अच्छा नहीं क्योंकि वो चिपसेट के साथ इंटरेक्ट करती है. सो आई एम टेलिंग यू गाइज गो विद द NVMe SSD इन द फ्यूचर. या अगर आपके वो बजट है तो आप इसको एक्सपैंड कर लो, इसी में लगा लो तो WD ब्लैक की आप ले सकते हो. वरना क्रूशल्स की 240GB 3D NAND SSD is the best option in this PC build. And you can also go with a 1TB of Seagate Barracuda हार्ड ड्राइव. तो आपका पीसी जो है प्रॉपरली कंप्लीट हो चुका है. बचता है तो सिर्फ यहाँ पे एक पावर सप्लाई बचता है. तो पावर सप्लाई इज द बेस्ट ऑप्शन आई हैव लिसन्ड इज एंड आई हैव बीन यूजिंग इट. द पावर सप्लाई दैट आई वुड लाइक टू गो विद इज द कूलर मास्टर 80+ वाइट सर्टिफाइड 4000 के अराउंड ये आपको मिल जाता है. एंड दिस इज वन ऑफ द गुड पावर सप्लाईज क्योंकि कूलर मास्टर की वारंटी वगैरह अच्छी खासी ये लोग दे देते हैं और चलती भी अच्छी है. प्रॉब्लम नहीं मैंने सुनी है इसके अंदर. सो यू विल बी हैविंग अ वेरी गुड प्रोडक्टिविटी एंड स्ट्रीमिंग पीसी एंड गेमिंग पीसी अंडर 1 लाख. सो आप इस पूरे पीसी को अगर अपने साथ बनाने की कोशिश करोगे तो आपको इसके अंदर गेमिंग, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग, फलाना ढिमाका सब कुछ कर सकते हो विदाउट एनी हैसल, विदाउट एनी वरीज. सो अगर आप लोगों को ये गाइड जो है समझ में आई हो और आप लोगों को मज़ा आया हो एंड आई होप आई हैव नॉट लेफ्ट आउट एनी अदर पार्ट्स, और अगर पार्ट लेफ्ट कर दिए तो आई विल इंक्लूड दैट इन द कमेंट सेक्शन. सो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम भाई लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो. टिल वी मीट अगेन, टाटा, बाय बाय एंड सायोनारा.